हाँ। बस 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 कर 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 कहाँ से कहाँ तक गया आपका? यहाँ से पूरा आया, नीचे तक आया, जहाँ से कमर में आपको दर्द होता वहां पहुंचा, वहां पहुंचा। थोड़ी थोड़ी नहीं आ रही। क्या नाम है आपका? पूजा कामले। क्या एज है आपकी? 43। क्या प्रॉब्लम हो रहा है आपको? मुझे पैर था ये तो ऊपर से नीचे बॉडी पेन से नीचे तक मूंगी आता है। ओके। हाँ। कब से हो रहा है ये? ये 3 महीने से हो रहा है। 3 महीने से हो रहा है। मैं चलती हूँ तो दो हाँ। पैर भी कदम आगे रखती हूँ तो मुझे मूंगी जैसा आ जाता है, फिर मैं आगे चल नहीं पाती, फिर मुझे उधर बैठना पड़ता है। ओके। हाँ, ऐसा हो जाता है। तो आप दवा वाली लिए इसका? दवाई चालू था, बहुत सारे डॉक्टर किए पर कुछ फर्क नहीं पड़ कुछ रहा है। फर्क नहीं हो पा रहा है। कमर में दर्द होता है? कमर में नहीं, इधर ऊपर से नीचे तक, नीचे तक होता है। ओके। हाँ। थोड़ा सा आप चल के देखिए कैसे क्या है आपका। बॉडी टेढ़ी हो गई आपकी? हाँ। कब से हुई है ये अभी 1 महीने से मुझे ज्यादा तकलीफ हो रहा चलिए है। ये साइड घूम जाओ। पूरा जो की बॉडी इनकी एकदम ऐसे टिल्ट हो गई है। ये है, ये आपका जो दर्द ये सुनपन होता है आपका, हाँ। मूंगी यहाँ से स्टार्ट होता है, यहाँ से चालू यहाँ होता से है। पूरा ऐसे जैसे जैसे जाते पूरा लास्ट तक जाता है हाँ, आपको नीचे तक। और दर्द भी ऐसे ही जाता है। हाँ, दर्द भी ऐसे ही होता ओके। है। और जो सुन होता है वो भी ऐसे ही पूरा सुन हाँ, होता पूरा है। एक हाँ, वो सुन हो जाता सुन है। हो जाता है। हाँ। अगर मैं आपको बोलूँ 2 मिनट 3 मिनट चलने के लिए तो? अभी 2 में 3, अभी मैं इधर खड़ी तो हो गया, मेरे पैर पे अच्छा, चिटी आ गई। खड़े हो गए, हो गया हाँ आपका। हाँ, अभी यही पैर पे इधर ज्यादा आ घूम रहा है। जाओ। घूमने में कोई दिक्कत होती है? घूमने दिक्कत नहीं होती है। हाँ, जैसे कि देख सकते हैं ऐसे पूरा जब साइटिका हुआ है इनको L4 L5 L5 S1 कंप्रेस हुआ है तो ये बॉडी पहले आप एकदम सीधा चलते हाँ, थे, चल रही है बॉडी अभी। आपकी टेढ़ी नहीं हुई, नहीं, जो कि अभी आपकी बॉडी ऐसे हो गई है ऐसी हो पूरा। गई है। हाँ भी मतलब जैसे अभी बैठ के उठ रहे हो तो पैर सुन्न हो जा रहा है। हाँ। बैठ जाओ। जैसे कि इनका देख सकते हैं ये है, इनका एक्सरे निकाला हुआ है, MRI तो नहीं हुआ है, एक्सरे हुआ है, जो कि ये है एक्सरे इनका। ये डिस्क जो है इंटोलिस्थेसिस भी हो गया है और उसके साथ साथ जो है स्पेस जो होता है उसका कम हो गया है, L5 का है, L5 S1 का, जो कि बहुत ज़्यादा गैप हो गया। जो गैप ऐसा रहना चाहिए, देखो इधर इधर इसी टाइप से यहाँ पे पूरा ये लॉक हो गया है, जो कि ये हुआ है इनका नर्व कंप्रेशन हो चुका है। ठीक है, तो हम आज से आपका ट्रीटमेंट स्टार्ट करते हैं। बॉडी लूज, एकदम लूज, हाँ। बस सही है। एकदम रिलैक्स, बॉडी लूज। एक लंबी सांस लेंगे, छोड़ेंगे, रिलैक्स, रिलैक्स। ऊपर एक लंबी सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बस। एक लंबी सांस लेंगे, छोड़ेंगे, बस। बॉडी लूज, बस बस। लेंगे, एक लंबी सांस लेंगे, बॉडी लूज कीजिए, आप छोड़ दीजिए, यस, बस, रिलैक्स, बस। हाथ नीचे, बस बस। बॉडी लूज, रिलैक्स, गो, बस बस, रिलैक्स।
बॉडी लूज रखेंगे, छोड़ेंगे, बस बॉडी लूज, लूज लूज, बॉडी लूज करो। स्टार्ट होता है, ये ऐसे जाता है पूरा, यहाँ पे है दर्द, ओके, ऐसे ऐसे पूरा लास्ट तक यहाँ तक आना है। ठीक, बॉडी लूज एकदम रिलैक्स, छोड़ दीजिए, बस ये लॉक कीजिए, ऐसे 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 लॉक, बॉडी लूज, हाथ लूज कीजिए, ये साइड देखो, टाइट, हाथ को टाइट पकड़ना है, मेरे तरफ देखना है आपको, बॉडी लूज एकदम लूज, एक लंबी सांस लेंगे, छोड़ेंगे, सही है, सीधा हो जाओ, बॉडी बॉडी लूज, चलिए एक लंबी सांस लेंगे आप, बॉडी लूज, छोड़ेंगे, बस बस, बस छोड़ दो, छोड़ दीजिए, बॉडी लूज, बस बस, थोड़ा सा ऊपर जाइए आप, जाइए ऊपर, जाइए ऊपर, बस बस, जल्दी से छोड़िए, छोड़िए बॉडी लूज, उठ के बैठ जाइए, एक साइड करवट लेना है, सिर पे। ये वाला है ना पॉइंट, ठीक है, बस बस, बॉडी लूज, बस रिलैक्स, बॉडी लूज, बस रिलैक्स, बॉडी सामने देखिए, सामने देखिए, बस बस, ले लो आप अंकित, सामने देखिए, अच्छे से लॉक करना है आपको, बॉडी लूज, थोड़ा सा हाथ ऊपर, सामने देखिए, बॉडी लूज, बॉडी लूज, बस छोड़ेंगे, बॉडी लूज, रिलैक्स रिलैक्स, बस सही है, क्या हुआ, पुश कर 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 कर, कहाँ से कहाँ तक गया आपका, यहाँ से पूरा आया, नीचे तक आया, जहाँ से कमर में आपको दर्द होता वहाँ पहुँचा, वहाँ पहुँचा, पैरों में भी झंग से आया क्या, यहाँ तक हुआ पूरा झंग से,
लॉक का निकाला तो दर्द होता था। इतना यस, बॉडी लूज, बॉडी लूज। सीधा बैठिए, सीधा बैठिए। थोड़ा सा चलेंगे, चलने में क्या हो रहा है? कैसा लग रहा है? भारीपन लग रहा है? अभी देखो क्या फील हो रहा है आपको, पूरा स्पाइन से लेके बैक। हाँ, कहाँ पे क्या हो रहा है? हाँ हाँ हाँ, तो वहाँ पे प्रेशर आया। ओके, और पैर में जो मूंगी जा रही थी, हाँ, चेक कर लो अब। और दर्द कहाँ पे हो रहा है? और मूंगी थोड़ी थोड़ी नहीं आ रही। ओके, वैसा नहीं हो रहा है ना?